بسم الله الرحمن الرحيم के मखसूस और मुतय्यिन महीनों में से शव्वाल, ज़ुल्क़ादा और ज़ुल्हिज्जा के शुरू के 10 दिन हैं। ये हज के महीने हैं, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी के लिए जायज़ नहीं है कि हज के महीनों के सिवा हज का एहराम बांधे। तो हज ऐसी इबादत है, इस इबादत के लिए अल्लाह ने महीनों को ख़ास किया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप मक्का की उस सरजमीन में आप बैतुल्लाह तामीर करें, आप खाने काबा की तामीर फरमाएं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पे अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ खाने काबा की तामीर फरमाई कि जिस वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब उन्होंने अल्लाह से उन्होंने दुआ फरमाई, जब उन्होंने अल्लाह से सवाल किया, तो अल्लाह ने उस वक्त रहने वाले लोगों में भी अल्लाह ताला हज का ऐलान पहुंचा दिया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस ऐलान को क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों की रूहों तक भी पहुंचा दिया। जो ऐलान इब्राहिम खलीलुल्लाह ने मक्का की उस वादी में खाने काबा की तामीर के बाद हज का ऐलान किया, उस ऐलान को अल्लाह रब्बे करीम दुनिया के कोने कोने के अफराद तक अल्लाह रब्बुल आलमीन पहुंचाया। यही वजह है जब हाजी हज के लिए जब मक्का पहुंचते हैं, तलबिया में ये दुआ पढ़ते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हाजी जो तलबिया पढ़ते हैं, हकीकत में ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस ऐलान का जवाब है। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث ولم يفسخ رجع كيوم ولدته أمه رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم بے شبہ درود و سلام اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ آلہ وبارکہ وسلم ہے اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم معزز حاضرین جمعہ ملت اسلامیہ کے نوجوانوں پردہ نشین ماں و بہنوں خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97 اور صحیح بخاری سے ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کیا آج کے خطبہ جمعہ میں حج کی فرضیت اور اس کی فضیلت اس تعلق سے کتاب و سنت کی روشنی میں چند باتیں پیش کی جائیں گی الحمدللہ ہم اور آپ جس ماہ سے گزر رہے ہیں یہ ماہ شوال ہے اور یہ شوال کا مہینہ حج کے معلوم مقرر مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 197 میں ارشاد فرماتا ہے الحج اشہر معلومات حج کے معلوم اور مقرر دن ہیں صحیح بخاری میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ملتا ہے کہ حج کے مخصوص مہینوں سے مراد کون سے مہینے ہیں کہتے ہیں حج کے مخصوص اور متعین مہینوں میں سے شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں یہ حج کے مہینے ہیں اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ حج کے مہینوں کے سوا حج کا احرام باندھے تو حج ایسی عبادت ہے اس عبادت کے لیے اللہ نے مہینوں کو خاص کیا ہے الحج اشہر معلومات بھائیوں اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مختلف آزمائشوں سے گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کعبۃ اللہ کی اثر نو تعمیر کا حکم دیا ابراہیم علیہ السلام آپ مکہ کی اس سرزمین میں آپ بیت اللہ تعمیر کریں آپ خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائیں ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم پہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائیں جب یہ کام پورا ہو گیا اللہ نے حکم دیا کہا اللہ نے وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ سورہ حج کی آیت اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا آپ لوگوں میں حج کا اعلان کر دو
लोग आपके पास पैदल आएंगे, दुबले पतले ऊंटों पर सवार होके भी आएंगे, दूर दराज के वो हर रास्ते से वो आएंगे। मुफस्सिर कुरान अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, जब अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा कि आप हज का ऐलान करो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अल्लाह मैं हज का ऐलान करूं, मैं मक्का की इस वादी में हूं, इस सहराई इलाके में हूं, अगर मैं यहां हज का ऐलान करूं तो दुनिया के गोशे गोशे में रहने वाले लोगों में मेरी आवाज कैसे पहुंचेगी, मैं यहां ऐलान करूं हज का, मेरा ऐलान लोगों तक कैसे पहुंचेगा। अल्लाह ने कहा, इब्राहिम आपका काम ऐलान करना है, इब्राहिम आपका काम हज का ऐलान करना है, उस ऐलान को पहुंचाना ये हमारा काम है। यही वजह है कि जिस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब उन्होंने अल्लाह से उन्होंने दुआ फरमाई, जब उन्होंने अल्लाह से सवाल किया, तो अल्लाह ने उस वक्त रहने वाले लोगों में भी अल्लाह ताला हज का ये ऐलान पहुंचा दिया, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इस ऐलान को खियामत तक आने वाले तमाम इंसानों की रूह तक भी पहुंचा दिया। जो ऐलान इब्राहिम खलीलुल्लाह ने मक्का की उस वादी में खाने काबा की तामीर के बाद हज का ऐलान किया, उस ऐलान को अल्लाह रब्बे करीम दुनिया के कोने कोने के अफराद तक अल्लाह रब्बुल आलमीन पहुंचाया। यही वजह है जब हाजी हज के लिए जब मक्का पहुंचते हैं, तलबिया में ये दुआ पढ़ते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, हाजिर हूं, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं। ये हाजी जो तलबिया पढ़ते हैं, हकीकत में ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस ऐलान का जवाब है, इब्राहिम खलीलुल्लाह के ऐलान का जवाब है जो हुज्जाज इकराम अपने तलबिया में पढ़ते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हमदा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद खाने काबा शिर्क और बुतपरस्ती का मरकज रहा। एक दौर आया 8 हिजरी में जब मक्का फतह हो गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 हिजरी में हज के फर्ज होने के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को अमीरुल हाज बनाकर हज के लिए रवाना फरमाया, और फिर अगले साल 10 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के लिए निकले, और आपके साथ 1,24,000 सहाबे किराम ने हज के उस फरीजे को अदा किया। आइए मेरे भाई, हज बड़ी मुकद्दस इबादत, बड़ी मुकद्दस इबादत है। बुखारी की रिवायत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर, नंबर 1 अल्लाह के एक होने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने का इकरार करना, नंबर 2 नमाज कायम करना, नंबर 3 ज़कात देना, नंबर 4 रमजान के रोजे रखना, नंबर 5 ताकत हो तो बैतुल्लाह का हज करना। तो हज इस्लाम के फराइज में से एक फरीजा है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर जो 97, वलिल्लाहि अलन नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के लिए लोगों पर बैतुल्लाह का हज फर्ज किया गया जो वहां तक जाने की ताकत रखते हैं, वमन कफरा हज करने की ताकत है इसके बावजूद अगर वो आदमी हज नहीं करता है, वमन कफर जो आदमी कुफर करता है, फइन्नल्लाह गनीउन अनिल आलमीन, अल्लाह पूरी दुनिया से बेनियाज। इस एक आदमी के हज ना करने की अल्लाह की शान में कोई कमी होने वाली नहीं, अल्लाह पूरी दुनिया से बेनियाज। क्या तेरे 5 लाख 10 लाख की क्या, इतनी सुस्ती लापरवाही, हज फर्ज हो गया फौरन जाना चाहिए।
बुखारी की हदीस से बात मालूम ही, हज एक फरीजा है और सूरह आल इमरान की आयत नंबर 97 ये आयत हज के वजूब की दलील है, हज की फर्जियत की दलील, सूरह आल इमरान आयत नंबर 97। वलिल्लाहि अलन नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफर फइन्नल्लाह गनी अनिल आलमीन। भाइयों, हज जिंदगी में एक मर्तबा हर मुकल्लफ मुसलमान पे फर्ज। मुस्लिम की रिवायत है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया, आपने खुतबे में फरमाया अय्युहन नास इन्नल्लाह खद फरद अलैकुम अलहज फहज्जू। अल्लाह के नबी ने खुतबे में फरमाया ऐ लोगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन बैतुल्लाह का हज तुम्हारे ऊपर फर्ज किया है, आप हज करो। एक आदमी ने सवाल किया अकुल्ला आमीन, फकाला रजुलुन अकुल्ला आमीन या रसूल अल्लाह, आपने जब हज करने के लिए कहा, एक आदमी ने सवाल किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हर साल हज करना है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। उसने दूसरी मरतबा सवाल किया अल्लाह के नबी खामोश रहे। उसने तीसरी मरतबा सवाल किया, प्यारे नबी ने फरमाया लव कुल्तु नअम लवजबत वला मस्ततअतु। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर मैं हां में कर जवाब देता, हज हर साल करना वाजिब होता और तुम इसकी ताकत दे रह सकते। अल्लाह के नबी ने फरमाया ज्यादा सवालात मत करो, खीलो खाल मत करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया पिछली उम्मतें कसरत सवाल करने से हलाक हो गई। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो मैं करने का हुक्म दूं वो करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया जिससे मैं मना करूं उससे आप बाज। तो इस हदीस से बात मालूम है कि हज जिंदगी में एक मरतबा फर्ज। आइए मेरे भाई, हज की फर्जियत के ताल्लुक से उसकी चंद शराइत। आयत का जो आखिरी हिस्सा है وللله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا من استطاع اليه سبيلا جو وہاں تک اس گھر تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ اب یہ طاقت سے مراد کیا ہے؟ اس کے تعلق سے کچھ شرائط حج کے لیے۔ کچھ شرائط، نمبر 1 زاد راہ کی فراہم، جو مکہ تک پہنچنے کے لیے اس کے پاس सफर का तोशा है, सफर का इंतजाम हो गया, उसकी गैर मौजूदगी में उसके बीवी बच्चे उसकी जेरे कफालत उनका खर्च अदा कर सकता हो, उसके ऊपर हज फर्ज। दूसरी शर्त ये कि आदमी सफर करने के काबिल हो, बीमार ना हो। तीसरी शर्त यह है रास्ता पुरअमन हो। चौथी शर्त यह है अगर औरत है उसके साथ मुहरिम हो, बाप भाई शौहर बेटा उसका मुहरिम हो। ये शराइत में से जो एक शर्त है आदमी सेहतमंद हो, सफर करने के काबिल हो, उसके ऊपर हज फर्ज है। लेकिन पैसा है, जाकर आने की सहूलत है, इंतजाम है, लेकिन तबीयत साथ नहीं दे रही, बीमार है, आदमी सफर करने के काबिल नहीं है, तो ऐसा आदमी अपनी तरफ से दूसरों को हज के लिए भेज सकता है। सही मुस्लिम की रिवायत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं खबीले खुसुम की एक औरत अल्लाह के नबी के पास आई, आके सवाल करने लगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे वालिद पे हज फर्ज हो चुका है, मेरे वालिद बूढ़े हैं, सफर की ताकत नहीं है मेरे वालिद में, क्या मैं अपने वालिद की तरफ से हज कर सकती हूं? अल्लाह के नबी ने फरमाया हां आपके वालिद बूढ़े हैं, सफर नहीं कर सकते, आप अपने वालिद की तरफ से हज करो। ये हज्जे बदल है। हज्जे बदल करने वाले के लिए भी जरूरी है कि पहले वो अपना हज किया हो, वो अपना पहले हज किया हो तभी वो हज्जे बदल कर सकता है। उसने पहले हज नहीं किया तो दूसरे की तरफ से हज्जे बदल नहीं कर सकता। क्यों? वो अबू दाऊद की रिवायत है
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज में एक आदमी से तलबिया कहते सुना, लब्बैक अन शिब्रमा, मैं शिब्रमा की तरफ से हाजिर हूं। अल्लाह के नबी सुनने के बाद कहने लगे, इस शिब्रमा कौन है, आप शिब्रमा की तरफ से आप तलबिया पढ़ रहे हैं? तो उसने कहा, ये शिब्रमा मेरे भाई हैं, मेरे भाई की तरफ से हज कर रहा हूं। अल्लाह के नबी ने उससे पूछा, क्या पहले तुम्हारा हज हुआ है? उसने कहा, मेरा तो हज नहीं हुआ है, फर्स्ट टाइम अपने भाई का हज कर रहा हूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, पहले तुम अपनी तरफ से हज करो, फिर उसके बाद अपने भाई की तरफ से हज करो। तो हज्जे बदल के लिए अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, हज करने वाला जो हज्जे बदल कर रहा है, पहले उसका हज हुआ हो, उसके बाद ही वो दूसरों की तरफ से हज कर सकता है। मुख्तसरन, ताकत के बावजूद अगर हज नहीं करता है, उसके लिए वही क्या है? कुरान कहता है, ऐसे आदमी को कुरान में कुफर की ताबीर किया, वमन कफरा, जो आदमी कुफर करता है, ताकत है, हज फर्ज हो गया है, हज नहीं करता है। कुरान कह रहा है, वमन कफर, जो आदमी कुफर किया, अल्लाह पूरी दुनिया से बेनियाज है, अल्लाह पूरी दुनिया से बेनियाज है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं चाहता हूं कि कुछ लोगों को शहर में इधर उधर भेज दूं, वो जाके थोड़ा तहकीक करें, मालूमात करें कि ऐसे वो लोग, ऐसे मुसलमान जिनके ऊपर हज फर्ज हो गया है, फर्ज होने के बाद भी हज को नहीं जा रहे हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं चाहता हूं इन पे टैक्स लगाओ, हज फर्ज होने के बाद भी अगर हज को नहीं जा रहे हैं, मैं इन पे टैक्स लगाना चाहता हूं और कहता हूं कि ये मुसलमान नहीं, ये मुसलमान नहीं। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला, अरे इतनी बड़ी वही हजरत उमर रजी, हजरत अली रजी अल्लाह तआला का कौल मिलता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला कहते हैं, जिस आदमी पे हज फर्ज हो गया, अगर वो आदमी हज नहीं करता है, उसके लिए बराबर है, वो यहूदी होके मरे या ईसाई होके मरे, बराबर है। कितनी बड़ी वही। मुख्तसर, अब आइए, मैं हज के कुछ फजाइल पेश करना चाहता हूँ। माशाल्लाह, कई अहबाब, कई हमारे भाई बहनें बैतुल्लाह की हज की तैयारी में लगे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हज करने की क्या फजीलतें हैं? नंबर एक, सबसे बड़ा फायदा यह है, हज करने वाले के लिए मग़फ़िरत और उसकी बख्शिश। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन हज लिल्लाह फलम यरफुस वलम यफसुक रजा का यौमिन वलदतुहु उम्मुहु। बुखारी की रिवायत, जो अल्लाह की खातिर हज किया, अल्लाह के लिए हज किया, हज के दौरान उसने बेहुदा बातों से, झूठी बातों से, लड़ाई झगड़े से आदमी अपने आप को बचाया, वो गुनाहों से ऐसे ही पाक साफ हो जाता है जैसे उस दिन था जिस दिन उसकी मां ने उसको जन्म दिया था। ये हज की फजीलत। दूसरी फजीलत, दौरान हज, हज के दौरान ये हुज्जाजे किराम जो दुआएं करते हैं, अल्लाह इनकी दुआएं जरूर कबूल करता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, हिजरत करने वाले, हज करने वाले, उमरा करने वाले अल्लाह के मेहमान हैं। अल्लाह ने बुलाया तभी पहुंचे, अल्लाह ने बुलाया तभी पहुंचे। और ये हुज्जाजे किराम जो भी दुआएं करेंगे सफर के दौरान, अल्लाह उनकी दुआएं जरूर कबूल करता है। ये हज की एक फजीलत। हज की एक फजीलत, जन्नत का मुस्तहिक है। भाई और बहनों, अल्लाह के खातिर आपका हज है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, आपके लिए हज है, आपके लिए जन्नत, आपके लिए जन्नत है। अल हज मबरूर लैस लहु जज़ाउ इल्ला अल जन्नत। हज मबरूर का बदला जन्नत से बढ़कर कोई और चीज नहीं, जन्नत ही उसका बदला। हज मबरूर, शारही लिखते हैं, हज मबरूर ये है, हज को जाकर आने के बाद पहले की जिंदगी से बाद की जिंदगी और अच्छी होना। पहले बेनमाजी था, नमाजी बनना। पहले उतना दीनदार नहीं था, उससे ज्यादा दीनदार बनना। ये हज मबरूर, ये हज उमरा करना है, टूर नहीं है, इसको टूरिस्ट मत समझिए, मुकद्दस इबादत है। ये हमारे दर्जात की बुलंदी का जरिया है, ये हमारी आखिरत को बनाने का बेहतरीन जरिया है। भाइयो, इतनी मुकद्दस इबादत ये हज। हज की एक फजीलत में एक फजीलत ये भी है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب
एक ही बात दिगरे हज और उमराह करते रहो, ये हज और उमराह ये दोनों फखीरी और गुनाहों को ऐसे ही मिटा देते हैं जैसे दहकती हुई भट्टी लोहे के जंग को दूर कर देते। आप हज करते हैं, आप उमरा करते हैं, अल्लाह दो इनाम रखा, अल्लाह की गरीबी हटाएगा, अल्लाह के गुनाह को माफ करेगा। हज की एक फजीलत, हाजी का ऊंट जब एक पैर उठा के एक पैर रखता है, हाजी का ऊंट पैर उठा के जब पैर रखता है, उसके एक पैर उठाने में एक नेकी अल्लाह लिख देता है, एक गुनाह उसका मिटा देता है, एक दर्जा अल्लाह उसका बुलंद करता है। भाइयों, जो आदमी हज के लिए निकला, उसका इंतकाल हो गया, कयामत तक उसके नामे अमाल में हज का सवाब लिखा जाएगा। जो आदमी उमरा के लिए निकला, इंतकाल हो गया, कयामत तक उसके नामे अमाल में उमरा का सवाब लिखा जाएगा। हज की फजीलत में एक फजीलत यह भी है, आदमी जो ही तलबिया पढ़ता है, जब तलबिया पढ़ता है मीकात पे पहुंचने के बाद, आदमी हज हज की नियत कर लेता है, तलबिया पढ़ता है, तलबिया पढ़ता है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमदा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, ये तलबिया पढ़ता है, उसके दाएं बाएं दरा पत्थर मिट्टी के जर्रे कोने कोने तक उसके साथ चल गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या फजीलत है। आदमी तन्हा तलबिया नहीं पढ़ रहा है, कोने कोने से ये दरख्त, ये पत्थर, ये कंकर, ये मिट्टी के जर्रा उसके साथ तलबिया पढ़ रहा। एक और फजीलत, तवाफ के दौरान काबतुल्लाह का जब तवाफ होता है, रुकने यमानी के बाद जो हजरे अस्वद आता है, रुकने यमानी और हजरे अस्वद को छूना ये गुनाहों को माफ करने का जरिया। रुकने यमानी को छू, हजरे अस्वद को छूएंगे, बोसा देंगे वहां उसको, अल्लाह हमारे गुनाह मिटा देगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया, कयामत का दिन होगा, हजरे अस्वद इस हाल में आएगा, हजरे अस्वद इस हाल में आएगा, उसकी दो आंखें होंगी, उसकी एक जुबान होगी, और हजर अस्वद उस आदमी के हक में गवाही देगा जो हर हज और उमराह करते वक्त या बैतुल्लाह का तवाफ करते वक्त, ये हुज्जाज और उमराह करने वाले बैतुल्लाह का तवाफ करते हुए हजर अस्वद को जो जिन्होंने सच्चे दिल से जो गवाह जिसको जिसका भरोसा दिया है, ये हजर अस्वद उसके हक में कयामत के दिन गवाही देगा। क्या फजीलत मेरे भाई। एक और चीज, हज में कुर्बानी का मामला है, कुर्बानी का मामला है। प्यारे नबी ने फरमाया, तुम जो हज में कुर्बानी करते हो, यह कुर्बानी अल्लाह के नजदीक जखीरा है। आखिरी बात, जमजम क्या पियेंगे आप, जम माशाल्लाह, मा वो जमजम लिमा शुरी वाला हूं, जमजम पानी यह है जिस नियत से पिया जाए, आप अपने नियत में अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। ये जमजम भूखों के लिए गिजा है, बीमारों के लिए शिफायाबी का जरिया है। भाइयो, मुख्तसरन यही है, अल्हम्दुलिल्लाह हज फर्ज हो गया। हीले बहाने ने बताना ना, बाज लोग हीले बहाने तराश करते हैं, हीले बहाने ये नहीं, अभी हज को क्यों जाएं, अभी उम्र है ना, अभी पैसे कमा लेंगे, जमाएंगे, बच्चों को अच्छी तालीम देंगे, घर बनाएंगे, बच्चियों की शादी करेंगे, बाद में जाएंगे हज। नबी ने फरमाया, मन अराद अल हज फलयतअज्जल, जो आदमी हज का इरादा किया उसको चाहिए कि हज करने में जल्दी करे। भाई, हम जितने हीले बहाने अगर ढूंढते हैं, अल्लाह हमारे सीनों के राह से वाकिफ, अल्लाह हमारे सीनों के राह से वाकिफ है। हम अल्लाह के लिए निकले, हमारी दुनिया अच्छी बनेगी और हमारी आखिरत अच्छी बनेगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों किताब व सुन्नत की तालीमात को समझने और उस पर अमल करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जितने अहबाब हमारे भाई बहनें जो इमसाल बैतुल्लाह का हज करने वाले हैं, अल्लाह उनके सफ़र में अल्लाह आसानियाँ फरमाए, अल्लाह उनके हज को हज मबरूर बनाए। अल्लाह जितने मुसलमान भाइयों बहनों पर हज फर्ज हो गया है, अल्लाह हज के उस फरीजे को अदा करने में जल्दी करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। परवरदिगारा, गर्मी की शिद्दत है, अल्लाह तू रहम फरमाए, अल्लाह तू रहम फरमाए, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे, अल्लाह अल्लाह आलम इस्लाम में अल्लाह तो अमन अमन और सुकून अता फरमा, अल्लाह अल्लाह इंतखाबात है, अल्लाह इस मुल्क की सालमियत
इस मुल्क की, इस इंसानियत की फलाह बहबूदी के अफराद को ही अल्लाह ताला, ऐ अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जिम्मेदारी की हैसियत से अल्लाह तू मुंतखब फरमा। अल्लाह हर किस्म की परेशानी मुसीबतों से अल्लाह तू हम सब की हिफाजत फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأكبر دینی دعوتی و اصلاحی کام کو آگے بڑھانے میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں کیونکہ دین اسلام کی دعوت دینا یقیناً بہت اہم ذمہ داری ہے اسی سے دین کی بقا ہے اور اسی سے امت مسلمہ کا قرار ہے مزید آمینہ علیم الدین کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں جزاکم اللہ خیرا